अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ZX शॉर्ट्स। तो आज हम आपको रिव्यू कराने वाले हैं माउस एंड कीबोर्ड का। आपको इसका डेमो भी दिखाएंगे और इसका मुकम्मल आपको अनबॉक्सिंग भी करके दिखाएंगे। तो अपने पहले फर्स्ट से चलते हैं अपने माउस की साइड। इसका बॉक्स कुछ इस तरह से है, मेड इन चाइना से है, तो चाइनीज लैंग्वेज है, तो काम का नहीं है बॉक्स। तो चलते हैं, तो एक कार्ड दिया गया है, कार्ड नहीं है, एक चिट है। इस पर भी चाइनीज में लिखा हुआ है क्योंकि मेड इन चाइना है, तो ये देख लें आप, चाइनीज है, ये भी काम का नहीं है। अब हम चलते हैं अपनी मेन माउस की साइड। तो ये है हमारा गेमिंग माउस जो कि 16 गेमिंग है, ये 16 रिमेनिंग अप है। तो इसका आपको दिखा दें कि साइड पे दिया गया है एक फॉरवर्ड बटन एंड बैकवर्ड बटन। तो ये है लेफ्ट राइट बटन एंड लेफ्ट डायल। तो ये वाला दिया गया पुशिंग बटन। तो मैं आपको इसका मेन करके दिखा दूं कि 16 गेमिंग माउस। और इसकी कंपनी की बात की जाए तो ये है माउ, MOUOW माउ। तो ये था माउस, गेमिंग माउस है, HD लाइटिंग के साथ है। तो मुझे कंफर्म तो नहीं है कि लाइटिंग के साथ है, बात जहाँ तक जब मैंने लिया था, बाय किया था, तो उन्होंने कहा कि लाइटिंग के साथ है। तो ये है माउस। अब हम करते हैं अपनी कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। ये कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये है कीबोर्ड। इसका कोई इशू नहीं है। तो ये कीबोर्ड है। कीबोर्ड की कंपनी की बात की जाए तो ये HP कंपनी की है। और इसका स्मार्ट कार्ड टर्मिनल्स, तो इसका आपको डेमो दिखाते हैं कंप्यूटर से कनेक्ट करके। तो ये है कीबोर्ड। तो गाइस, हमने यहाँ पे अपने माउस और कीबोर्ड को कंप्यूटर में कनेक्ट कर दिया। तो ये जो माउस है ये 7 कलर्स में है और ये कीबोर्ड सिंपल है। तो ये देखिए, इसकी भी लाइटिंग ऑन हो चुकी है। आपको लाइट्स ऑफ करके इसका जो माउस की लाइटिंग है वो दिखाते हैं। तो ये देखें, इसकी मतलब के बेस्ट लाइट है। गेमिंग है ना, तो लाइट्स हैं। तो ये देखिए आप। तो अब हम अपने कंप्यूटर में ऑन करते हैं GTA 5। तो हम अपने कंप्यूटर में GTA 5 को ऑन कर देते हैं। तो आपको थोड़ा सा ना गुड करके दिखाते हैं आपको यहाँ से। तो ये LCD है HP की। PC भी जो है ये भी HP का है। तो अब माउस की प्राइस की बात की जाए तो माउस है 700 का, ओनली 700। इतना ज़्यादा लग्जरी नहीं है। जो कीबोर्ड है वो भी 700 का है। तो दोनों चीज़ें हमें मिली थी 1400 में। तो ये है कीबोर्ड अपना। तो ये है माउस। अब अपनी गेम स्टार्ट होती है। ऑफलाइन है, ऑनलाइन मैंने नहीं चलाई। तो गेम स्टार्ट हो चुकी है। अभी गेमिंग माउस है, तो इसका फैक्ट क्या है, ये जो लेफ्ट बटन थे इनसे क्या होता है। तो इसकी रोमनिंग भी बहुत अच्छी है। इनसे क्या होता है, इन बटनों से कुछ इफेक्ट तो नहीं हुआ। ओके, डायल अपनी लेक्चर कॉल्स जो है ना, इन्हें ब्लास्ट करते हैं। तो इसे कर देते हैं हेलो।
तो माउस भी काफ़ी हद तक अच्छा है और कीबोर्ड भी। तो डिफरेंट प्राइस थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और अगर आपको अगली ऐसी मज़ीद रिव्यू चाहिए तो इस चैनल को बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि अभी मुझे आपके बहुत सपोर्ट चाहिए। एक्चुअली अभी मेरे 2 सब्सक्राइबर्स हैं, तो आप सपोर्ट से ही मैं जाऊंगा, आ पाऊंगा। अभी तो डाउन हूँ मैं बहुत। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ZX शॉर्ट को, और बेल आइकन को दबा दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो फैंटास्ट आप तक मिल सके। थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक। वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। कमेंट में बताएं कि आपको माउस और कीबोर्ड कैसा लगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। और